एडवेंट इन्फो हब में आपका स्वागत है। एडवेंट इन्फो हब को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। न्यू वीडियो अपडेट आपके पास मिलता रहे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सर्दियों का मौसम आने वाला है। बदलते मौसम में नई नई बीमारियां पकड़ लेती हैं। खास तौर से जैसे नज़ला, जुखाम, खांसी, गले का जकड़ना, ये सब बीमारियां इस मौसम में आम हैं। और इन बीमारियों से बचने के लिए हमें चाहिए कि हम अपनी केयर करें, कपड़े पूरे पहने, क्योंकि ज़रा सी भी ठंड लगते ही जो है बीमारी पकड़ लेती है। और ठंडे पानी का प्रयोग ना करें। और अगर आपकी किसी वजह से सर्दी परेशान करे, जुकाम परेशान करे, तो हम इसके लिए आसान सरल नुस्खा लेके आए हैं, जो बहुत सी जड़ी बूटियों से मिलकर बना है, जिसका नाम है जोशांदा। ये हमदर्द का प्रोडक्ट है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ये बहुत से तजर्बात से करके बनाया गया है और इसका 100% रिजल्ट मिलता है। इसको इस्तेमाल करना भी बहुत आसान है। तकरीबन इसमें 7-8 जड़ी बूटियां हैं। इनको 1.5 से 2 कप पानी लो और उसमें बॉईल करने रख दो। तकरीबन 2 जोश इसमें दीजिए आप। 2 जोश इसमें बेहतर हो जाएं, इसको निकाल कर छान कर आप पी लें। आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी आपको आराम हो जाएगा। दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ आपको कि कई मरतबा जोशांदा अवेलेबल ना हो, तो इस कंडीशन में आप क्या करेंगे। आप पानी बॉईल करके नमक के पानी से गरारे कर सकते हैं, या ब्लैक टी, इसमें काली मिर्च, दालचीनी और काली मिर्च का सेवन कर उसके साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। फौरी तौर पे आपको इससे आराम मिल जाएगा। बाकी ये जोशांदा ले लें और इसकी कोई ज़्यादा कीमत नहीं है। तकरीबन 38 रुपये का ये मार्केट में अवेलेबल है और हर दुकान पे केमिस्ट की अवेलेबल होता है। इजीली आपको मिल जाएगा। दोस्तों, हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। और न्यू वीडियो अपडेट पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि हम आपके लिए नई नई वीडियो लाते रहें। और आपका कोई सुझाव हो तो हमें ज़रूर बताएं, ताकि हम आपके सुझाव पे काम कर सकें।